कभी सोचा है बारिश के बादल काले क्यों दिखते हैं? उसके पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो यार। हाँ गाइस, बारिश के बादल काले दिखते हैं क्योंकि ये बहुत मोटे होते हैं और पानी की बूंदों से भरे होते हैं, इसलिए सूरज की रोशनी अंदर तक आसानी से नहीं जा पाती। दिखते हैं और बारिश के बाद आसमान फिर से साफ हो जाते हैं। ऐसे ही क्रेजी फैक्ट्स के लिए मेरे साथ बने रहिए। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।